तो स्वागत है आप लोगों का इस वीडियो में। दोस्तों देख सकते हैं वेस्टर्न कंपनी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जो कि दोस्तों कस्टमर का कहना है कि इसमें से धुलने वाले में से जो बहुत तेज़ी से आवाज़ आती है। तो आइए देखते हैं इसे चलाकर क्या इसमें प्रॉब्लम। देख सकते हैं दोस्तों स्पिन वाला हमारा प्रॉपर चल रहा है। और अब दोस्तों देखिए जैसे हमने वॉश को ऑन किया, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों प्लास्टर तो बिल्कुल सही चल रहा है अभी, और हल्का हल्का आवाज़ भी आ रहा है। देख सकते हैं दोस्तों अभी हम आपको दिखा दे रहे हैं इसमें क्या प्रॉब्लम। देखिए जैसे हम दोस्तों प्लास्टर को पकड़ेंगे इसका प्रॉब्लम जो है तो समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों जैसे हम प्लास्टर को पकड़ ले रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों एक साइड से तो जो ये पूरा लोड ले रहा है, बट दोस्तों अब देखिए इधर इस साइड से चेक कर सकते हैं। तो इधर दोस्तों जैसे देखिए चेक कर रहे हैं, यहाँ पर दोस्तों बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रही है और दोस्तों लोड बिल्कुल भी नहीं ले रहा है। मतलब दोस्तों एक साइड से जो है ये देख सकते हैं अभी यहाँ पर देखिए चल रहा है पुल्ली के साथ, एक साइड दोस्तों जो है ये लोड ले रहा है और चल भी रहा है, बट दोस्तों दूसरी साइड जो है बिल्कुल नहीं लोड नहीं ले रहा और आवाज़ भी बहुत तेज़ी से आ रही है। तो इस कंडीशन में दोस्तों जो है इसका गियर बॉक्स ही खराब है, क्योंकि दोस्तों एक साइड जो है लोड ले रहा है। अगर दोस्तों ये दोनों साइड लोड नहीं लेता तब तो दोस्तों जो है इसका प्लास्टर का जो घाट होता है दोस्तों वो भी कटने का डर होता, बट दोस्तों एक साइड लोड ले रहा है एक साइड दोस्तों नहीं ले रहा, मतलब जो इसका गियर बॉक्स ही खराब है। तो आइए दोस्तों हम जो है इसे स्टेप बाय स्टेप सही करके हम आपको दिखाते हैं और वीडियो में लास्ट तक बनेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इसका गियर बॉक्स खराब है और दोस्तों जो है ड्रेन रस्सी भी इसकी टूटी हुई है। तो इसी के साथ दोस्तों जो है हम सारे सिस्टम को चेक करके उन्हें बताकर तब जो काम करेंगे इस पर। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जैसे हमने जो है ऊपर वाले हिस्से को खोला, तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों चूहों ने कुछ जो है कचड़े यहाँ पर देख सकते हैं लाकर रख दिया था। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ कपड़े हैं और दोस्तों कुछ कचड़े भी हैं। देख सकते हैं कितना ज़्यादा कचड़ा इसमें जो है चूहा लाकर रखे हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो है रस्सी जड़ से काट दिया है, ड्रेन रस्सी, और जो है वायरिंग भी यहाँ पर कटी हुई है। तो सारी चीज़ों को हम चेक करने के बाद ही जो इसमें काम करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है वायरिंग वगैरह कटी है, तो उससे जो हम जोड़ लेंगे, बाकी सारा सिस्टम जो इसका सही है। अब दोस्तों जो है इसके प्लास्टर को खोलेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर दोनों सिस्टम हम स्पिन और वॉश दोनों चला कर चेक किए, दोनों हमारा चला है। सिर्फ मतलब दोस्तों वायरिंग घटी है तो उसे हम जो है जोड़ लेंगे, जोड़कर सही कर देंगे टेप मारकर। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों प्लास्टर जो है हम, तो यहाँ पर हम देखिए प्लास्टर के नट को खोल लिए। अब दोस्तों प्लास्टर को खोलकर बाहर निकालते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये इसमें कौन सा जो है गियर बॉक्स लगा है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है कभी गियर बॉक्स कहीं भी चेंज करें तो उसके घाट को देख कर ही जाकर दोस्तों आप गियर बॉक्स लाएं, क्योंकि इसमें जो दोस्तों गियर बॉक्स दो प्रकार का आता है, एक जो है चौकोर में आता है और जो है एक खांचे में। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों इसमें हम दिखा दे रहे हैं आपको, यहाँ पर देखिए जो इसमें चौकोर वाला लगा है। यहाँ पर मतलब दोस्तों जो है इसका जो है खांचे वाला जो है गियर बॉक्स नहीं है, ये जो है चौकोर मॉडल का गियर बॉक्स है जो कि इसमें लगेगा। अब दोस्तों जो है गियर बॉक्स को खोलकर आपको हम दिखा दे रहे हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो है बॉडी के सारे स्क्रू को हम खोलेंगे और फिर उसके बाद जो है गियर बॉक्स को खोलकर हम आपको दिखा दे रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, और गियर बॉक्स खोलने से पहले दोस्तों जो है हम स्पिन मोटर के ऊपर जो दोस्तों लेट्टू के ऊपर नट लगा है उसे भी खोल लेंगे, तभी दोस्तों ये हमारा जो है नीचे वाली बॉडी बाहर आएगी। तो सारे स्क्रू को खोलते हुए और सारी सिस्टम को जो है खोलते हुए हम आपको दिखाते हैं कैसे इसे जो हम बाहर निकालेंगे। और दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान देना है कि इसमें देख सकते हैं दोस्तों आगे की साइड जो है अंदर दोस्तों दो होल टाइप में है नीचे की साइड से, उसमें भी दोस्तों हमारा स्क्रू देख सकते हैं यहाँ पर। तो उस स्क्रू को अगर आप नहीं खोलेंगे तो इसकी बॉडी जो है नहीं खुलेगी। तो इस चीज़ को ध्यान देना है कि दोस्तों ऊपर से सिर्फ स्क्रू को नहीं खोलना, नीचे साइड जो भी स्क्रू है उसको भी खोलेंगे, तभी जो है बॉडी खुलकर हमारी जो है बाहर आएगी। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए जो है स्पिन मोटर के ऊपर जो 8 नंबर की नट लगा था उसे दोस्तों हम खोल लिए टी और गोटी की मदद से। और अब देखिए दोस्तों ये बहुत ही आसानी से बाहर की तरफ आ जाएगा। तो थोड़ा सा दोस्तों जो है स्पिन मोटर में जो है टब फंस रहा है तो उसे भी हम जो थोड़ा सा घुमा कर निकालेंगे तो ये जो है आसानी से निकल कर बाहर आ जाएगा। तो ये देख सकते हैं दोस्तों थोड़ा सा घुमाएंगे हाथ से पकड़कर, फिर उसके बाद जो दोस्तों ये हमारा बाहर आ जाएगा बहुत ही आसानी से। ये देखिए निकल गया। और अब दोस्तों इसी के साथ देखिए देख सकते हैं यहाँ पर जो ओवरफ्लो वाली पाइप है उसे भी चूहों ने काट डाला है। तो मतलब दोस्तों ओवरफ्लो पाइप भी हमें चेंज करनी पड़ेगी। तो सारी चीज़ों को दोस्तों छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखना है। देख सकते हैं अब यहाँ पर ओवरफ्लो वाली पाइप भी कटी है तो इसे भी हमें बदलना है।
क्योंकि दोस्तों जो है अगर नहीं चेंज करेंगे तो पानी जाकर दोस्तों मोटर भी खराब हो सकता है। तो अब दोस्तों देखिए यहाँ पर गियर बॉक्स देख सकते हैं हमारा ये है, तो इसे हम जो है खोल लेंगे। ये देखिए, तो दोस्तों जितनी भी पेंच इसमें लगी है खोल लेंगे दोस्तों। इसमें तो वैसे 6 पेंच लगी हुई है, तो जो है 6 को खोलकर हम बाहर निकाल लेंगे और फिर उसके बाद दोस्तों गियर बॉक्स को हम बाहर की तरफ खींचेंगे तो ये आसानी के साथ बाहर आ जाएगा। ये देखिए, तो सारे स्क्रू को दोस्तों बारी बारी से हम जो है खोल लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लम्स हमारा जो है सारा स्क्रू खुल भी चुका है। और अब इसी के साथ दोस्तों हम जो गियर बॉक्स को बाहर निकालेंगे और फिर दोस्तों इसी के साइज का दोस्तों जो हम गियर बॉक्स इसमें लगाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों गोदरेज मॉडल जो है इसमें गियर बॉक्स लगा है, देख सकते हैं यहाँ पर गोदरेज में दोस्तों ऐसा लगता है गियर बॉक्स। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने जो है नया गियर बॉक्स लिया है जो कि दोस्तों सेम साइज है और सेम दोस्तों जो है इसका खांचा है। अभी आपको खोलकर भी दिखा दे रहे हैं। ये देखिए दोस्तों न्यू पैक है। ये देखिए दोस्तों हमारा गियर बॉक्स जो है ये देखिए निकल कर आ गया, जो कि दोस्तों बिल्कुल ही न्यू है, गोदरेज मॉडल में दोस्तों है ये। तो ये दोस्तों लगेगा इसमें। ये देखिए इसका भी दोस्तों जो शाफ्ट है चौकोर है, ये देखिए इसका भी शाफ्ट चौकोर है और दोस्तों इसका भी शाफ्ट चौकोर है। इस चीज़ का दोस्तों ध्यान देना आपको, जहाँ पर दोस्तों चौकोर लगा रहे वहाँ पर चौकोर लगाना है, जहाँ पर दोस्तों खांचे वाला लगा रहे वहाँ पर खांचे वाला ही लगाना है। अब दोस्तों जो है ओवरफ्लो वाली पाइप को खोलेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो है यहाँ पर सुलेशन से चिपकाया जाता है, तो इसे भी खोल लेंगे आसानी के साथ। और फिर उसके बाद दोस्तों जो है इसमें हम नई ओवरफ्लो वाली पाइप डालेंगे। ये देखिए, तो थोड़ा सा दोस्तों जो है मेहनत लगेगी, बस दोस्तों आसानी से ये खुल जाती है। ये देखिए दोस्तों पेचकस की मदद से जो है हम इसे आसानी से खोल लिए हैं और नीचे की साइड से भी ऐसे ही दोस्तों हम खोल लेंगे। ये देखिए आसानी से खुलकर बाहर आ गए। अब दोस्तों जो है इसकी जगह पर हम जो है दूसरी नई ओवरफ्लो पाइप इसमें डालेंगे। तो थोड़ा सा दोस्तों जहाँ पर ये पाइप लगी थी वहाँ पर दोस्तों स्क्रू ड्राइवर या फिर किसी चीज़ की मदद से जो है जो भी दोस्तों जो है इस पर सुलेशन वगैरह लगा हुआ है उसे जो साफ कर लें, जिससे कि दोस्तों जो है ये पाइप हमारी जो है अच्छी तरीके से फिर जो है वहाँ पर ज्वाइंट हो जाती है। ये देखिए, तो ये दोस्तों जो है थोड़ा सा दोस्तों जो है मेहनत लगेगी, बट दोस्तों जो है लग जाएगी आराम से। ये थोड़ी सी छोटी साइज लग रही है, बट दोस्तों दूसरी साइज हमारे पास है। ये देखिए दोस्तों जो है हमारी लग जाएगी। देख सकते हैं जो हमारे हाथ में दोस्तों है ये वाली लग जाएगी। थोड़ा सा दोस्तों मेहनत लगेगा इसमें, क्योंकि थोड़ी सी मुंह की व्यास को जो है थोड़ा सा फैलाना पड़ेगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है हम सुलेशन लिए हैं हेक्सन, और यहाँ पर देखिए दोस्तों हेक्सन को जो है हम इसके ऊपर जो चारों तरफ से प्रॉपर लगा लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जैसे हम लगा रहे हैं इसी तरह से आप जो है चारों तरफ से प्रॉपर लगाने के बाद फिर उसके बाद दोस्तों इसमें पाइप को हम डालेंगे। तो ये दोस्तों जो है जाकर अपनी जगह पर बैठ भी जाएगा और दोस्तों जो है सुलेशन अच्छी तरीके से चिपक जाएगा। तो आइए हम लगा कर आपको दिखाते हैं प्रॉपर। वीडियो में लास्ट तक मैं ये वीडियो दोस्तों जरा सा भी इसकी मत कीजिए, क्योंकि दोस्तों वीडियो में बनाता हूँ ताकि आपको छोटी छोटी बात समझ में आ जाए, और दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आती भी होगी दोस्तों। तो हमारा उद्देश्य रहता है कि छोटी छोटी बात हम आपको बताएं और आपको वो समझ में आए। तो यहाँ पर देखिए थोड़ी सी मेहनत दोस्तों लगेगी, पर दोस्तों जो है आसानी से ये जो प्रॉपर बैठ जाएगा। थोड़ा सा दोस्तों इसका मुंह का व्यास थोड़ा सा फैलाना पड़ेगा। और अब देखिए दोस्तों जो हमने इसे फैला कर लगा दिया, लग चुका है नीचे वाला पॉइंट। और अब ये देखिए ऊपर वाला भी पॉइंट हम लगा रहे हैं। देख सकते हैं इसके अंदर जो है थोड़ा सा हेक्सन लगा देंगे और फिर उसके बाद दोस्तों जो है मशीन पे भी हम हेक्सन लगाएंगे। ये देखिए, तो प्रॉपर दोस्तों चारों तरफ से हेक्सन हमें लगाना है, कहीं पर भी छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो ये प्रॉपर चिपकेगा नहीं। और हमें जो है इसे प्रॉपर चिपकाना भी है, तो इस चीज़ का दोस्तों बहुत ध्यान देना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने जो है हेक्सन को लगा लिया है। अब जो है पाइप को हम इसके अंदर पुश करेंगे तो ये देख सकते हैं दोस्तों आराम से ये देखिए ऊपर चढ़ रहा है। ये देख सकते हैं। तो दोस्तों पूरा फिक्स ये पाइप जो है जाकर बैठ रही है, इसमें दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकती है कभी भी। ये देखिए, तो यहाँ पर दोस्तों जो है पूरा पाइप जो है फिक्स बैठ चुकी है और नीचे की साइड में दोस्तों इसी तरह हम बैठा लिए हैं। तो मतलब दोस्तों कभी भी ओवरफ्लो पाइप चेंज करनी है तो दोस्तों आप जो है इसी प्रकार से चेंज कर सकते हैं। ये देखिए, अब दोस्तों थोड़ा सा नीचे की साइड जो है सुलेशन दोस्तों मुंह पर थोड़ा सा कम है,
तो उस पर जो है थोड़ा सा सोल्यूशन लगा लेंगे और फिर उसके बाद जो है हम इसको जो है आगे का प्रोसेस आपको बता रहे हैं। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं हमारा लग चुका है। अब दोस्तों जो ये सील है इसे निकालेंगे, जो कि दोस्तों हमारे पुराने गियर बॉक्स की ये सील है। तो इस सील को दोस्तों निकाल कर इसकी जगह पर नई सील डालेंगे। और दोस्तों देखिए जैसे सील को हमने निकाला है उसके अंदर कितना डस्ट था। तो इस चीज़ का दोस्तों बहुत ही ध्यान देना है आपको। जब भी गियर बॉक्स को चेंज करें तो इसके सील को चेंज कर दें। और दोस्तों जो है इसके घाट को जो अच्छी तरीके से साफ़ कर देंगे, जो भी कचरा डस्ट वगैरह रहे तो उसे प्रॉपर जो है साफ़ करके तभी जो है इसमें गियर बॉक्स और सील लगाएं। तो फाइनली दोस्तों देखिए जो हम जो है इसे साफ़ कर ले रहे हैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से। और फिर उसके बाद दोस्तों इस पर कपड़ा थोड़ा सा मार देंगे तो ये प्रॉपर साफ़ हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं ये प्रॉपर साफ़ हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए ज़रा सा भी कोई कचरा नहीं है। अब इस पर जो है हम गियर बॉक्स को बैठाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं गियर बॉक्स को दोस्तों हमने लिया है, सील इसमें लगी हुई है। तो इसी प्रकार जो है देख सकते हैं अब इसमें डालेंगे तो आराम से ये जो है जाकर बैठ जाएगा। ये देखिए तो यहाँ पर देखिए दोस्तों बैठ चुका है। बट दोस्तों ये प्रॉब्लम हमें लग रहा हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए इसकी जो है पुल्ली है खोलने में तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बट दोस्तों टाइट करने में इस गियर बॉक्स के पुल्ली को खोलनी पड़ जाएगी। अभी देख रहे हैं दोस्तों थोड़ा सा अगर हो जाएगा तो सही है, अगर दोस्तों नहीं होगा तो इसकी पुल्ली को खोल लेंगे। क्योंकि यहाँ पर जो है लूज ज़रा सा स्क्रू नहीं रहना चाहिए। जो भी काम करना है यहाँ पर परफेक्ट फिट करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रू ड्राइवर जो है छटक जा रहा है स्क्रू के ऊपर से। तो मतलब दोस्तों ये प्रॉपर टाइट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ज़रा सा भी रिस्क नहीं लेना है। इस पुल्ली को आप आसानी के साथ खोल सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों इस पर एक नट लगा है और दोस्तों आप एडजस्टेबल रिंच या फिर किसी भी रिंच के मदद से दोस्तों यहाँ पर इसे खोल लेंगे आसानी से। और पुल्ली खुलकर जब बाहर आ जाएगी तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है गियर बॉक्स कुछ इस प्रकार का दिख रहा है। और अब हमारा जो स्क्रू आसानी से प्रॉपर टाइट हो जाएगा और गियर बॉक्स भी हमारा जो है परफेक्ट बैठ भी जाएगा। ये देख सकते हैं दोस्तों अब जो है प्रॉपर ये जो है इसके जो है 6 नट हैं, 6 नट जो प्रॉपर टाइट हो जाएंगे। तो कभी भी दोस्तों काम करें अगर थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो तो उसे आप खोल कर प्रॉपर काम करें, ताकि जो है आपका काम एक बार में सफलतापूर्वक जो है हो जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमने जो पुल्ली को खोल लिया। अब देखिए हमारा नट जो है अच्छी तरह से 6 नट जो है प्रॉपर टाइट हो जा रहे हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर पुल्ली लगी रहती तो जो प्रॉपर नट हमारा जो है टाइट नहीं होता तो पानी लीक करने का डर हो सकता था दोस्तों, और फिर उसके बाद में प्रॉब्लम हो सकती थी। तो सारी चीज़ों को हम आपको छोटी छोटी बात बताने की कोशिश करते हैं ताकि आपको प्रॉपर समझ में आए और आप कहीं भी रहें आप आसानी से ये काम कर लें। तो देख सकते हैं दोस्तों जो है इसके 6 नट को जो है बराबर दोस्तों हमने जो फिक्स टाइट कर लिया है। और ये देखिए दोस्तों अब जो है बाद में टाइट करने के बाद इसकी पुल्ली को हम जो है इसमें लगाएंगे। तो फाइनली दोस्तों जो हमारे सारे स्क्रू जो है टाइट हो चुके हैं। अब दोस्तों जो है इसमें जो हम नट लगा देंगे, देख सकते हैं नट लगाकर दोस्तों जो फिर उसी प्रकार इसे टाइट कर देंगे फुल टाइट। और फिर दोस्तों हमारा जो है गियर बॉक्स का काम खत्म हो जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने जो नट को फंसा लिया। अब जो है गियर बॉक्स जो है इसे टाइट कर देंगे नट को। देख सकते हैं दोस्तों पुल्ली देखिए घुमाएंगे तो दोस्तों ये जो है नट अपने आप टाइट होता चला जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों प्रॉपर जो है टाइट कर लेना है, जरा सा भी यहाँ पर लूज नहीं रहना चाहिए। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो हमारा प्रॉपर टाइट हो चुका है। ये देखिए बस दोस्तों ये देखिए हमारा फिक्स हो चुका है और देखिए अब प्रॉपर ये हमारा घूम भी रहा है। तो इसी के साथ दोस्तों अब हम बॉडी को जो है इसके लगाते हैं और फिर उसके बाद दोस्तों आगे का प्रोसेस आपको हम बताते हैं। तो कभी भी दोस्तों काम करने कहीं भी जाएं तो सारे सिस्टम को आराम से आप जो है इत्मीनान से चेक कर लें, तभी दोस्तों कस्टमर को जो है उसका खर्चा बताएं, ताकि दोस्तों जो है एक बार में आपका जो है काम भी हो जाए और दोस्तों कस्टमर भी आपके काम से सर्टिफाइड हो कि मतलब एक बार में इन्होंने अपना जो है सारा सिस्टम चेक करके बता दिया है। तो इस प्रकार से दोस्तों अगर आप काम करेंगे तो कहीं भी रहेंगे सक्सेस रहेंगे। तो जो भी दोस्तों बात मैं बताता हूँ, जो मैं अपने लाइफ में करता हूँ, वही चीज़ मैं इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश करता हूँ, ताकि जो है आपको भी सारी चीज़ जो है आपको जानकारी सारी चीज़ों की मिले। कस्टमर को कैसे सर्टिफाइड किया जाता है, कैसे उनसे बात किया जाता है, सारी चीज़ दोस्तों हम जो है आपको बताने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो हम मशीन को बैठा लिए हैं
ये देख सकते हैं। तो अब दोस्तों जो है मशीन को टाइट करने से पहले ही हम एक बार आपको चलाकर चेक करा दें, फिर उसके बाद दोस्तों हम जो है इसे टाइट कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों प्रॉपर जो है हमारा सब कुछ हो चुका है। अब दोस्तों जो प्लास्टर को हम यहाँ पर लगाएंगे और फिर उसके बाद दोस्तों हम इसे चालू करके आपको दिखा दे रहे हैं। तो प्लास्टर दोस्तों देखिए अब अपने गांठ पर बैठ चुका है। अब इसके ऊपर का दोस्तों जो स्क्रू था उसे हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो है प्रॉपर टाइट कर लेंगे, ताकि दोस्तों ये भी हमारा जो है ज़रा सा भी लूज नहीं रहना चाहिए, प्रॉपर टाइट हो जाना चाहिए। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो है थोड़ा सा पकड़ के दोस्तों जो है मजबूती के साथ जो है यहाँ पर टाइट कर लेंगे। ये देखिए, तो ये भी दोस्तों हमारा प्रॉपर जो है टाइट हो चुका है। अब दोस्तों जो है हम इसके बेल्ट को और दोस्तों जो है स्पिन वाले को नट को जो है लगा कर दिखाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो है स्पिन मोटर के ऊपर जो नट खुला था वो भी लग चुका, और दोस्तों बेल्ट भी हमारा वाश वाले का चढ़ चुका है। तो अब दोस्तों इसी के साथ जो है इसे चेक करके आपको दिखा दे रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो है मेन प्लग को लगाएंगे बोर्ड में। ये देखिए मेन प्लग को दोस्तों जैसे ही बोर्ड में लगाया, आप देखिए यहाँ पर टाइमर ऑन करने के बाद दोस्तों जो है हमारा सिस्टम स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, तो दोस्तों ये देखिए हमारा जो अब प्रॉपर चल रहा है, देख सकते हैं। ये देखिए अब दोस्तों ना इसमें आवाज़ आ रही है ना ही कोई दिक्कत आ रही है। ये देखिए हमारा प्रॉपर चल रहा है, और दोस्तों स्पिन वाला भी हमारा जो है प्रॉपर चल रहा है। अभी दिखा दे रहे हैं आपको उसको भी। और अब दोस्तों एक बार हम फिर लोड चेक करा के आपको दिखा दें। तो अब देखिए यहाँ पर दोस्तों जो लोड भी ले रहा है पूरा, दोस्तों मोटर रुक भी गया, और यहाँ पर देखिए आवाज़ ज़रा सा भी नहीं आई है। तो ऐसे ही दोस्तों आप जो है गियर बॉक्स ख़राब है या नहीं, इसी प्रकार से आप जो है प्रॉपर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जैसे हमने दोस्तों जो गियर प्लास्टर को पकड़े हैं, देख सकते हैं मोटर पूरा रुक जा रहा है और दोस्तों पूरा लोड ले रहा है, देख सकते हैं। तो मतलब इस कंडीशन में जो हमारा गियर बॉक्स सही रहता है। अगर दोस्तों यही हमारा गियर प्लास्टर पकड़ने के बाद अगर दोस्तों गियर बॉक्स से तेज़ी से आवाज़ आती, या फिर दोस्तों लोड नहीं लेता, या फिर दोस्तों जो है इसमें पट्टा कभी भी इसका स्लिप करता है, दोस्तों सारी चीज़ आप देख सकते हैं और सही कर सकते हैं। तो आप देखिए दोस्तों इसमें गियर बॉक्स ही ख़राब था, ये दोस्तों हमारा जो क्लियर हो चुका और बन भी चुका है, और दोस्तों हमारा जो दोनों सिस्टम प्रॉपर चल भी रहा है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन आल को प्रेस कर लें। अगर दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।